नमस्कार, आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। मेरा नाम श्रद्धा है। आज हमारा टॉपिक है योगा फॉर ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स। अगर आपको अपनी ब्रीदिंग कैपेसिटी बढ़ानी है, अगर रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए लाभदायक आसन कौन से होते हैं ये जानना है, तो आज आप सही वीडियो देख रहे हो। आज हम कुछ ऐसे आसन, सिंपल बेसिक आसन सीखेंगे जिससे आपको लाभ होगा। पहला आसन हम करेंगे ट्विस्टिंग पोस्चर, सिंपल ट्विस्टिंग पोस्चर इन सिटिंग पोजीशन। इसको करने के लिए आप किसी भी साधारण सिंपल क्रॉस लेग पोजीशन में बैठ जाएंगे। अगर आप पद्मासन में बैठ जाए तो अति उत्तम। अगर पद्मासन की स्थिति में आप नहीं बैठ पाए तो आप इस तरीके से अर्ध पद्मासन की स्थिति में बैठ सकते हैं। अगर आपको अर्ध पद्मासन की स्थिति में कंफर्टेबल नहीं फील होता तो आप किसी भी सिंपल क्रॉस लेग पोजीशन में बैठ जाइए जिसमें कि आपकी पीठ सीधी रहे, आपका सर, गर्दन और कमर एक सीधी लाइन में रहनी चाहिए। चलिए फिर ट्विस्टिंग करने की विधि को देख लेते हैं। सिंपल ट्विस्टिंग करने के लिए सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड को पीछे की ओर जमीन पर रखेंगे इस तरीके से। राइट हैंड को लेफ्ट नी की ओर रखते हुए लेफ्ट साइड को हम ट्विस्ट करेंगे। ध्यान देना है कि आगे की ओर झुकना नहीं है। पीठ को सीधा रखते हुए ट्विस्ट करना है। हमारी गर्दन लेफ्ट शोल्डर की लाइन में लाने की कोशिश करनी है और इस स्थिति को बनाए रखेंगे 15 से 20 सेकंड्स के लिए। आसन स्थिति को छोड़ने के लिए सेंटर में आएंगे, दोनों हाथों को नीज पे रखेंगे और हम राइट साइड की ओर पुनः ट्विस्टिंग करेंगे। राइट हैंड को जमीन पे रखना है बिहाइंड योर बैक ऑन द फ्लोर। लेफ्ट हैंड आपके राइट नी पे रहेगा, पीठ को सीधा रखते हुए राइट साइड की ओर ट्विस्ट करना है। आसन स्थिति को छोड़ने के लिए सामने की ओर आते हुए दोनों हाथों को फिर से घुटनों पे रखना है। आई होप आपको ये अच्छा लगा हो और इजीली आप इसे बैठे बैठे किसी भी स्थिति में कर सकते हैं। अगर आप चेयर पे बैठे हो तो आप चेयर पे अपनी पीठ को सीधी रखते हुए सिंपल ट्विस्टिंग इस तरीके से कर सकते हैं। अगर आपको मैट पे सिटिंग पोजीशन में बैठने में कुछ दिक्कत होती हो, पीठ में दर्द होता हो, तो आप तकिए का सहारा यानी कुशन का सहारा ले सकते हैं। कुशन को रखना है, उसके ऊपर बैठना है जिससे कि आपके बैक को सपोर्ट मिल सकता है और आप ज़्यादा से ज़्यादा समय के लिए सिटिंग पोजीशन में बैठ पाएंगे। तो आइए हमारा अगला आसन देखते हैं। हमारा अगला आसन है एक पाद राजकपोतासन। इस आसन को करने के लिए हम बेसिक स्टेप्स को पहले जान लेते हैं। क्रॉस लेग सिटिंग पोस्चर को छोड़ते हुए सबसे पहले वज्रासन की स्थिति में बैठेंगे। मैट के आगे वाले छोर पे आके बैठ जाइए क्योंकि इस स्थिति में हम दोनों पैरों को एक एक करके पीछे सीधा करेंगे। वज्रासन की स्थिति से सबसे पहले लेफ्ट लेग को पीछे की ओर सीधा करना है। राइट हील को इस तरीके से बाहर लाना है और कंफर्टेबली राइट हिप पे बैठना है। दोनों हाथों को जमीन पर ही रखना है। इस स्थिति में पहले हम बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश करेंगे और रिपरेटरी पोस्चर ऑफ राजकपोतासन को करने के लिए धीरे धीरे दोनों हाथों को पीछे की ओर ले आना है। शोल्डर्स को बैकवर्ड रोल करना है, नज़र ऊपर की ओर और धीरे से बैकवर्ड बेंड करते जाना है। इस स्थिति को करते हुए शोल्डर्स को अपलिफ्ट नहीं करना है। शोल्डर्स और गर्दन को रिलैक्स रखते हुए बैकवर्ड बेंड। कुछ सेकंड्स के लिए होल्ड करने के बाद हम फॉरवर्ड स्ट्रेच करेंगे। इसी स्थिति से धीरे से आगे की ओर झुकते हुए हमारे फोरहेड को जमीन पर लगाने की कोशिश। कुछ समय के लिए इस स्थिति को होल्ड करना है और सांस अंदर लेते हुए पुनः बैठक स्थिति में आना है। राइट लेग को सबसे पहले अंदर की ओर ले आएंगे। लेफ्ट लेग को फोल्ड करते हुए वज्रासन की स्थिति में और फिर
सेम पोजीशन को हम राइट लेग से रिपीट करेंगे। राइट लेग को पीछे की ओर सीधा करते हुए लेफ्ट लेग की हील को बाहर निकालेंगे राइट साइड की ओर। कंफर्टेबली इस तरीके से बैठना है। आपको ध्यान रखना है कि आप इस स्थिति में ना जाए, आपके लेफ्ट साइड में बैलेंस वेट ज़्यादा शिफ्ट ना हो। कोशिश करनी है आपका बैलेंस सेंटर में रहे। दोनों हाथों को थोड़ा सा और पीछे की तरफ लेते हुए शोल्डर्स को बैकवर्ड रोल करेंगे और बैकवर्ड बेंड। नजर छत की ओर। आसन को रिलीज करते हुए गर्दन को सामने की ओर ले आएंगे। लेफ्ट लेग को अंदर की ओर पुश करते हुए राइट लेग को बेंड करके वज्रासन की स्थिति में हम पुनः बैठ जाएंगे। इस तरीके से हम एक बाद राजकपोतासन की बेसिक स्टेप्स को करेंगे। हमारे अगले वीडियो में हम राजकपोतासन की पूर्ण वीडियो देखेंगे कि किस तरीके से इस आसन को हम कर सकते हैं। हमारा अगला आसन है सरल मत्स्यासन। सरल मत्स्यासन की स्थिति को करने के लिए पीठ के बल लेट जाएंगे। वज्रासन की स्थिति से दोनों पैरों को सीधा करना है और पीठ के बल झुकते हुए दोनों एल्बोज से 90 डिग्री एंगल बना लेंगे। दोनों पैर मिले हुए। हमारी अगली स्टेप रहेगी चेस्ट को अपलिफ्ट करना है। गर्दन को पीछे की ओर डालते हुए बैकवर्ड आर्च करेंगे। इस स्थिति को होल्ड करेंगे हम 15 से 20 सेकंड्स के लिए। आसन स्थिति को छोड़ने के लिए पुनः गर्दन को सीधा करें। बैठक स्थिति में आ जाएंगे। दोनों एल्बोज को स्ट्रेट करते हुए दंडासन की स्थिति में बैठेंगे। दंडासन की स्थिति को छोड़ने के लिए दोनों पैरों को आप क्रॉस लेग पोजीशन में ले आ सकते हो और कंफर्टेबली किसी भी पोजीशन में बैठ सकते हो। अभी हमने जाने कुछ आसन जो हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम को लाभ देते हैं। अब हम देखेंगे कि ऐसे कौन से ब्रीदिंग एक्सरसाइज है, ऐसे कौन से ब्रीदिंग पैटर्न्स है जिससे हमें लंग्स की कैपेसिटी बढ़ाने में फ़ायदा हो सकता है। तो सेक्शनल ब्रीदिंग, सेक्शनल ब्रीदिंग यानी कि सेक्शन वाइज ब्रीदिंग, जिसमें अब्डोमिनल ब्रीदिंग है, चेस्ट ब्रीदिंग है और क्लैविकुलर ब्रीदिंग है, जिसका अभी हम सिर्फ इस वीडियो में चेस्ट ब्रीदिंग यानी कि थोरेसिक ब्रीदिंग को कैसे किया जाता है इसे देखेंगे। तो थोरेसिक ब्रीदिंग करने के लिए किसी भी कंफर्टेबल सिटिंग पोजीशन में बैठना है, जिस स्थिति में आप अपनी पीठ को सीधा रख सकें। दोनों हाथों को घुटनों पर रखते हुए शोल्डर्स को रिलैक्स करेंगे। थोरेसिक ब्रीदिंग में हमें ब्रीद इन करते जाना है जब तक कि आपको ऐसा महसूस ना हो कि अभी हम और ब्रीद इन नहीं कर सकते, अभी हम और ज़्यादा सांस नहीं ले सकते। और सांस लेते लेते हमें चेस्ट पे फोकस करना है। आपको चेस्ट जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके एक्सपांड करनी है। और जब आप अपनी लिमिट तक पहुंच जाए तो आपको धीमी गति से सांसों को छोड़ना है। अगर आप 3 सेकंड्स के लिए सांस को अंदर ले रहे हो तो आपको 6 सेकंड्स के लिए सांस को बाहर छोड़ना है। यानी कि डबल टाइम ऑफ इनहेलेशन यू हैव टू एक्सहेल। ओके, तो एक बार आप फिर से जान लीजिए। मैं डेमॉन्स्ट्रेट करके बताती हूँ कि करना क्या है। इसमें दोनों हथेलियाँ नीज पे रहेंगी, शोल्डर्स रिलैक्स रहेंगे, आँखों को बंद करना है। शुरुआत करने से पहले हमारा सारा ध्यान हमारे चेस्ट रीजन पे यानी कि छाती प्रदेश पे रहेगा। सांस को अंदर लेते हुए सांस को बाहर छोड़ते हुए हमारे चेस्ट की जो मूवमेंट हो रही है उस पे फोकस करने की कोशिश करेंगे। अब डीपली ब्रीद इन करना है। अपने पेट को नहीं हिलाना और शोल्डर्स को भी नहीं मूव करना है। सिर्फ हमारी चेस्ट एक्सपांड होगी, रिब केज एक्सपांड होंगे और धीरे से सांस को बाहर छोड़ना है। आंखें बंद ही रहेंगी। पुनः सांस को अंदर लीजिए, एक्सपांड कीजिए चेस्ट को और धीमी गति से सांस को बाहर छोड़ेंगे।
हमारा सारा ध्यान केवल छाती प्रदेश की ओर रहेगा। 4 से 5 बार थोरैसिक ब्रीदिंग के रिपीटेशंस आप पूरे करेंगे। 4 से 5 आवर्तन होने के बाद आंखों को बंद रखते हुए शांति से बैठे रहना है। श्वसन क्रिया में आने वाले बदलाव को हम महसूस करेंगे। कोमलता से आंखों को खोलना है। इस प्रकार आप इन कुछ आसनों को अभ्यास के साथ अगर थोरैसिक ब्रीदिंग का भी अभ्यास करेंगे तो आपको अगर ब्रीदिंग में कोई तकलीफ हो, आपको अगर रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना हो, लंग्स की कैपेसिटी बढ़ानी हो, तो आपको इस वीडियो का ज़रूर फ़ायदा होगा। लेकिन इसका रेगुलर अभ्यास काफ़ी ज़रूरी है। तो अभ्यास करते रहिएगा, हमारे वीडियो देखते रहिएगा। धन्यवाद।